एक शख्स ने तोता पाला था, तोते पर बिल्ली झपटी, उसको दबोच लिया और खा गई। अब वो रोने लगा। लोगों ने हमदर्दी की कि आप रंज न करें, हम आपको दूसरा तोता ला देते। तो उसने कहा कि मैं तोते के जाने पर रो नहीं रहा, असल मैंने इसको कलमा सिखाया था। जब भी कोई आता कलमा पढ़ता है, लेकिन आज बिल्ली ने इसको दबोचा, कलमे के बदले इसके मुंह से टाए टाए की आवाज निकलने लगी। मुझे अपनी औकात याद आ गई, मैं भी तो बहुत गुनाहगार हूँ। अभी तो मुझे कलमा आता है, मैं पढ़ लेता हूँ। कहीं सा ना आखिरी वक्त मौत की सख्तियों में कलमा भूल न